आ रही है यार। हेलो भाई, मैं विवेक और आज अभी सुबह सुबह हुई है और आज भाई अपन 855 पे ऐसी खतरनाक वाली मॉडिफिकेशन करने वाले हैं। मतलब जिसको करने के लिए 50-60 हज़ार रुपये तक लगते हैं। वो क्या है वो आगे आपको दिखाऊंगा वीडियो में। वैसे तो आप थंबनेल में देख के समझ गए होंगे। और ये खड़ा 735। हमारे बहुत से भाइयों का मन है कि भाई आप इसे बेच के नया ट्रैक्टर ले लो, लेकिन ये नहीं, इसको नहीं बेचना है भाई। इसको बेचना होता तो इस पर मैं इंजन और जो अपना पावर स्टीयरिंग वाला सिस्टम इसका आ गया है, मतलब ये वाला जो पंप है ना वो अपने को मिल गया स्वराज का ओरिजिनल, लेकिन ये नहीं मिला अभी। तो ये अपना आ जाएगा, फिर इसको करवाएंगे। और इसको भाई बेचने का ऐसा कोई मूड नहीं है, अगर हमेशा अपने पास ही रहेगा, क्योंकि ये जितना मजबूत है ना उतना तो भाई मेरे को ये भी नहीं लगता। इससे मतलब क्या काम नहीं किया, हर काम, मतलब खेत में भी कुछ करना हो, अगर अपना घर बन रहा है तो भी सारा सामान यही लाएगा, ये भी लाता है। लेकिन भाई ये 1996 से अब तक बहुत बढ़िया चल रहा है। अभी भी कोई देखो बैटरी की दिक्कत है तो वो तो अपन अभी बढ़िया करवा लेंगे। अब ये डबल गए ही नहीं, एक बार जब से अपन ने इंजन फिट करा के लाए तब से इसको डबल तो भाई चेकअप जरूरी है, तो वो अभी इसका हुआ नहीं, वो हो जाएगा ना तो एक नंबर बढ़िया हो जाएगा। अभी मैं आपको जो चीज़ दिखा रहा था वो मेरे है जेब में। अब सोच रहे होगे कि भाई जेब में है और उसके बाद में लोग इस पर 50-60 हज़ार रुपये लगाते, वो चीज़ जेब में कैसे आ गई? तो वो है भाई ये टर्बो बिसिल। ये देखो, अब अपन ने पहले एक बार इसकी आवाज़ चेंज करी थी, तो तब अपन ने इसका साइलेंसर चेंज किया तो भाई इसकी आवाज़ इतनी चेंज हो गई कि अपने कान ही फाड़ दिए। तो अब मैंने सोचा कि भाई ये वाली जो टर्बो बिसिल है ये लगा के देखेंगे। और सोनू सुबह से इनको साफ़ करने में लगा है। ये वाली टर्बो बिसिल लगा के देखेंगे और आवाज़ आपको सुनूंगा कि ओरिजिनल साइलेंसर में इसकी आवाज़ कैसी आती है। सबसे पहले इसको बाहर निकालते हैं। और अपनी बोनी भाई हो गई है कल एंड, ये आप देख रहे हो ना ट्रैक्टर की हालत। तो अभी ये सीडिल भी धुलवा देंगे, सब साफ सूफ हो जाएगा, फिर बढ़िया अपने वीडियो का ही काम रहेगा, फिर कोई काम नहीं अपने को अभी। और फिर इसका भी काम अपन स्टार्ट कर देंगे। तो एक बार मैं आपको ओरिजिनल साइलेंसर पे लगा के दिखाऊंगा स्वराज की, कि अगर आपको आवाज़ बदलनी है तो टर्बो जैसी आती है कि ना, वही मैंने मतलब इसको टेस्ट करने के लिए लिया था। मतलब बहुत सी मैंने भी वीडियो देखी थी कि भाई इसको लगाने के बाद सीटी सी आवाज़ आती है, जैसे टर्बो में आती है ना उस टाइप में। तो वही मैंने कहा यार इस पर ये लगा के देखते हैं कि स्वराज की आवाज़ कैसी बनती है ओरिजिनल साइलेंसर पर। अपने पास न्यू हॉलैंड टाइप साइलेंसर भी है, अगर आप बोलोगे तो वो इसमें डाल के फिर उसमें सीटी ये डाल के देखेंगे कि भाई कितनी आवाज़ में अपना परिवर्तन हो रहा है। और बहुत से भाई टर्बो भी लगाते हैं इस पे स्वराज पे, लेकिन टर्बो की एक लिमिट होती है कि भाई 2000 घंटे चलेगा, 3000 घंटे चलेगा। टर्बो भाई थोड़ी दिक्कत देना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि जब अपनी गाड़ियों में लगा होता है, जैसे वो गाड़ी में भाई टर्बो लगा है, उसकी भी एक लिमिट है कि 1 लाख किलोमीटर चलेगा या 1.5 लाख जो भी है, उसके बाद वो दिक्कत करेगा ही। इसलिए तो टर्बो तो भाई अपनी अपनी पसंद है कि हाँ हमें चाहिए, किसी की पसंद नहीं है तो भाई नहीं है। तो इसको लगाएंगे। सबसे पहले इसको बाहर निकालता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा। जो टर्बो अपनी बिसिल है इसको अपन एक बार इस पर भी लगा के देखते हैं कि इस पर इसकी आवाज़ बनेगी या नहीं। सोनू, ओ सोनू इधर आ। तो इसको मेन स्टैंड पे लगाते हैं, क्योंकि मेन स्टैंड पे जब तक नहीं लगाएंगे तब तक ही चालू ही नहीं होगी। मेन स्टैंड पे लगाना, एक बार इसको लगा के देखते हैं अपन इसकी आवाज़ बन रही कि नहीं। ये स्टैंड पे चालू ही नहीं होगी ये। आगे कर थोड़ी, ये भी वजन का घर ही है यार। और मतलब मेरे को लगता था कि पुरानी बुलेट से कम वजन है इसमें, लेकिन जब मैंने पुरानी चली ना जो नॉर्मल मॉडल है भाई, उससे बहुत ज़्यादा वजन है इसमें। इंजन ही देखो ना, ये बदल दिया तो बहुत भारी हो गया, जिसका कोई फ़ायदा नहीं है। एवरेज भी कम, वजन भी। कर चालू एक बार। इसमें मैं फूंक मार मार के मेरी फूंक ही ख़त्म हो गई, लेकिन ये आवाज़ यहाँ से इसकी सेट होती है। नट दिख रहा है छोटा सा ये वाला, इससे आवाज़ सेट होती है इसकी। स्टैंड तो लगा ये भी यार। इसमें तो नहीं बन रही यार आवाज़। रेस दे थोड़ी सी, पटाखा फोड़ ले। रहने दे भाई, इस पे तो आवाज़ ही नहीं बन रही यार। या तो यहाँ से ये सेट होगी, बंद कर दे, आवाज़ ही नहीं बन रही। यहाँ से सेट होगी शायद, इस पे ही लगा हैं, इस पे ही लगा के देखते हैं। यहाँ से और तेज भी हो जाएगी शायद आवाज़। इसमें फूंक मारते एक बार, मार जोर से। बज रही सीटी, तू ही ला, इसको साथ में रखते हैं, जहाँ सीटी मारना हो बजा लो। तो इसमें लगा के देखते हैं, इसको बाहर निकाल ले अब। और इसके साइलेंसर में लगा दो ओरिजिनल में, तो इसमें तो ये कैसी लगेगी यार। ये तो बुलेट की साइलेंसर है, देखो अंदर नहीं गिर जाए। वो न्यू हॉलैंड वाले जो मॉडल है शायद उसमें और बढ़िया बजती, लेकिन वो अपन ने निकाल के रख दिया। ये देखो इसका किचिर पिचिर चालू।
ये लाख खराब है यार इसका, जान दे। ये देखो सीटी दिख रही बांसुरी, इसमें से आवाज़ आती होगी। तो भाई अभी हम डालने वाले थे उसमें अपनी वो सीटी, लेकिन वो हमसे छीन लिया गया और हमें दिया गया ये। और ये आया तो उस दिन बोल रहा था कि 1 महीने में भोपाल रहा, मेरा इतना पसीना नहीं निकला, इतना 2 दिन में निकाल दिया तुमने। अब हमको इसको लेके जाना है और इससे खाद पटकना है खेत में। 6 बोरी है ना, घुमा। और एक दिन 6 बोरी में उससे पटक के आया था 855 से। अब उसमें सीडील है तो इसकी बारी। ये बढ़िया है ऐसे खाद आद पटकने के लिए, खेत में से घूम भी जाता है। आपका वहीं ले जाएगा इसको। अरे इधर कर, इधर, हाँ बस। अरे वहाँ कहाँ लीजिए रो यार, ये भी बिल्कुल शक्ति का गलत इस्तेमाल ही कर रहा। हेलो ट्रैक्टर पीछे ले लिया हमारे। खाद रख लिया है और अभी दूसरे खेत की भी पटकने की बोल रहे कि दूसरे खेत में। बस ये तो बहुत उठाता है, देखो अभी तो और जगह है, नीचे रख दे बस इतनी और। और फिर दूसरे खेत में भी ले जाना है, लेकिन हम तो इसको पटक के दूसरे खेत में ले जाएगा और कोई। हमें वो टर्बो विसिल भी तो डालनी है। हो गया लाख। तो भाई बहुत से भाई बोल रहे थे कि इसको ऑयल ब्रेक करा लो, पर अपन ने जो नॉर्मल ब्रेक है उनको भी काफ़ी बढ़िया करा लिया। अभी तो 30% और मतलब उसमें इम्प्रूवमेंट होगा, क्योंकि अभी मेरे को पता है इसमें क्या एक और कमी है, उसको भी अपन अब की बार दूर करवा देंगे। अभी देखो ब्रेक लगा के बताऊँ, अच्छी मतलब फिर भी ठीक स्पीड में। ये देखो बिल्कुल जॉन डियर वाले ब्रेक करा दिए इसमें कुछ नहीं। ये जो पट्टे हैं इनकी सेटिंग बढ़िया अगर आपने करवा ली तो आपका ऑयल लिमिट ब्रेक जैसे ये बढ़िया लग जाएंगे। जब ज़्यादा लोड होता है ना ट्रॉली का, तब भाई थोड़ा सा ये ऐसे लगते हैं कि भाई कम काम कर रहे हैं, लेकिन वैसे तो भाई बहुत बढ़िया है। खाली ट्राली तक तो 10, 20, 30 कुंटल तक तो भाई इनको कोई फ़र्क नहीं। वो ज़्यादा वजन में तो अब यार नॉर्मल ब्रेक है तो फिर वो तो फ़र्क पड़ेगा ही। बाकी रुकने में तो ये वहीं का वहीं रुक जाता है। अभी तो 30% और सुधार होगा तो अब देखना ब्रेक लगाऊँ, ये इतना तेज अपना 855 भी नहीं रुकता, वो भी ऐसे घूं करके रुकता है। और भाई इसमें जो अपनी दिक्कत है ना, अभी देखो 1400 पे चल रहा, आज इसमें दिक्कत नहीं है। देखो बिल्कुल आज तो ये बिल्कुल भी आज ऐसा नहीं लग रहा है कि भाई इसको डीजल में कहीं दिक्कत आ रही। तो इसमें बाकी कहीं मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं होगी, सिर्फ पंप में ही दिक्कत है। इसका पंप को ही करवाना पड़ेगा, है ना। पंप की सेटिंग कुछ गड़बड़ है। ये खेत और अपने गेहूं देखो अभी छोटे छोटे हैं, ये कम दिख रहे हैं क्योंकि ये पल्ले हुए वाले हैं। और ये जो सूखे की बोनी है एक साथ से उग जाती है, ये इधर वाली, ये अपना है। कूद तो आगे से ऊँचा होगा कि नहीं होगा, बस हिलेगा ऐसे। तो भाई अभी मेरे को एक आइडिया हो रहा है कि जब ये अपने जेब में ही है तो इस पर भी टेस्ट तो कर लेते हैं। 735 पे टेस्ट करने में क्या दिक्कत है, बस इसका नट होना चाहिए। अगर नट होगा तो घर तक अपन इसको, ओ नट नहीं पाना होना चाहिए, छोटा पाना तो दिख नहीं रहा इसमें, छोटा वाला पिंची से तो अपना काम चल जाएगा। पाना भी है यार 13 नंबर तो, लेकिन इस पर लगेगा नहीं, छोटा लगेगा। तो इसको लगाता हूँ, उसके बाद में फिर आपको आवाज़ भी सुनाऊंगा और घर तक ऐसे ही लगा के ले चलेंगे। तो काली तो हो जाएगी, हालांकि ये काली तो हो जाएगी, पर आवाज़ तो अपने को समझ में आएगा कि भाई साहब सीटी कैसे मारेगी। ये ऐसे लगा देते हैं और क्या। यहाँ पे पिंचेस ने कमाल कर दिया, ये लग तो गई। अरे तू कैसे गिर रहा, लग तो गई। अब इसको ये 2 बोरी और उतार ले, फिर चालू करके देखते हैं भाई कैसी क्या आवाज़ है, आवाज़ बढ़िया आएगी या नहीं। वैसे तो इसमें पता नहीं आवाज़ निकलना तो चाहिए यार, पर बुलेट में तो निकली नहीं, उसका साइलेंसर भी सेम था। अब 855 में चेक करके देखेंगे, नहीं तो फिर नट से उसको एडजस्ट करना पड़ेगा। कितनी बची? 2। सब आवाज़ सुनो आ रही टर्बो जैसी। 50-60 हज़ार रुपये वाली चीज़ 250 रुपये में मज़े।
करो रिस्पॉन्स। जगह जग आवाज़ तो अच्छी आ रही है, अभी तक तो बढ़िया ही है। देखो फिर उसका कलर तो उड़ जाएगा यार 855 पे लगाने से पहले, काली हो जाएगी काली। कम रेस में इसकी आवाज़ आती है, उसके बाद तो फिर कम हो जाती है आवाज़। हाँ महिंद्रा टर्बो वाले में सेम आवाज़ आती है। इसकी जो सीटी थी वो अपन ने निकाल ली, इसकी आवाज़ तो मैंने आपको सुना दी कैसी आवाज़ आई। अब वो सीटी वो उसमें डाल के देखते हैं कैसी आवाज़ आएगी उसकी। A few moments later. सीडील को भी भाई नहला धुला के यहाँ पे खोल देते हैं, उसके बाद में फिर डालेंगे अपनी वो सीटी। इसको वैसे तो अंदर ही करनी थी, लेकिन ये ट्रैक्टर अंदर जाता नहीं, ऊपर फंस जाता है टीन में, नीचे रख दे। तो भाई अभी इसकी फिटिंग करते हैं इसके ऊपर और फिर चेक करते हैं इसकी आवाज़ कैसी क्या आती है। वैसे मतलब 735 पे लगाई थी तो उसका इंजन छोटा है तो उसमें कम आवाज़ बनी थी। अब मेरे हिसाब से इस पर और तेज़ आवाज़ आनी चाहिए क्योंकि इसका इंजन भी तो बड़ा है। और उसके बाद में पहले इसे फिट कर लेते हैं। फिट करने में कुछ नहीं भाई, यहाँ पे ऐसे लगा के इसमें अपन नट कस देंगे तो ये इसकी फिटिंग हो जाएगी। नट नहीं कसेंगे तो जैसे उड़ जाएगी उसके बाद में। लेकिन ये देखो इसने पूरा साइलेंसर ही बंद कर दिया, आपको दिख रहा है? साइलेंसर के अंदर बिल्कुल भी जगह नहीं बची। अब दिख जा, ये देखो भाई ऐसा इधर से लाइट बहुत तेज़ आ रही तो दिख नहीं पा रहा। बाकी साइलेंसर देखो ये इतनी बड़ी है, इसने साइलेंसर की ऐसा नहीं हो कि पूरी आवाज़ इसकी रोक दे बेचारे की। वैसे तो नहीं होगा, आइट साइड से है निकलने की जगह, लेकिन जब ऐसा भारी अब मतलब रोटावेटर अपन जब ज़्यादा लोड पे चलाते हैं ना तब मेरे हिसाब से इसको निकालना पड़ेगा, है ना? क्योंकि तो पूरा साइलेंसर चौक कर देगी। सिर्फ शौक में बढ़िया है। और न्यू हॉलैंड वाले पे लगा सकते हैं। न्यू हॉलैंड वाला जो अपना साइलेंसर है, न्यू हॉलैंड मॉडल वाला, वो बहुत ऐसा मोटा है तो उसमें कहीं से भी निकल जाएगी। अब इसको एक बार मैं फिट करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। कर दे, चालू हो गई भाई ये फिट। इस पर ऐसे वो दिख रही ना अपने सिल्वर कलर में, तो इस पर ब्लैक स्प्रे पेंट भी कर सकते हैं ताकि इसकी वो अलग से नहीं दिखे। कर दे चालू। आ रही है यार, करो भाई आवाज़ चेक। वो तो अभी जब ये रोड पे भगेगा ना तेज स्पीड में और इसकी रेस कम होगी तब ज़्यादा आवाज़ देगा ना। एकदम रेस रोक दे रुक जा जरा, उतरने दे मेरे को, रेस दे थोड़ी। ये जब रोड पे चलेगा ना भरी हुई ट्राली लेके और जब धीरे होगा अपन रेस कम कर देंगे तब और प्यारी आवाज़ बनाएगा। वैसे तो आवाज़ अभी भी आ रही है, आप यहाँ से सुन सकते हो। एक खतरनाक आवाज़, बढ़िया। अब आप बताना कि भाई इसको न्यू हॉलैंड वाले साइलेंसर पे लगा के देखें क्या, नहीं तो अपन इसमें न्यू हॉलैंड वाला साइलेंसर डाल देंगे और उसके ऊपर फिर अपनी वो सीटी लगा देंगे। ज़रा रुक जा यार, इधर भी कहीं रिकॉर्ड हो जान दे। तो भाई आज की वीडियो में था इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए सभी भाइयों का दिल से धन्यवाद। एक बार और चला के बता दे, मैं दूर से आपको आवाज़ सुना देता हूँ कि ऐसे दूर से आती कि नहीं आवाज़ आ रही यार, आ रही आवाज़ तो। ये देखो ये रेस कम करेगा ना, एक ही रेस पे चलेगा तो कम आवाज़ आएगी। तो भाई आज की वीडियो में था इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए सभी भाइयों को दिल से धन्यवाद। थैंक यू सो मच।